सुप्रीम कोर्ट से राज्य सरकार को मिली है बड़ी राहत। राज्य में शेष सभी पंचायतों में 15 अप्रैल से चुनाव होंगे। सीजेआई एसए बोबड़े की बेंच ने ये फैसला सुनाया है। राज्य सरकार के सभी नोटिफिकेशन के अनुसार के पुनर्गठन के अनुसार ही चुनाव होंगे। राज्य की ओर से एएजी मनीष सिंघवी ने पैरवी की थी। एएजी मनीष सिंघवी ने सभी पंचायतों में चुनाव कराने की गुहार लगाई थी। इससे पहले पंचायती राज चुनाव को लेकर राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में शीघ्र सुनवाई को लेकर अर्जी दायर की थी। एएजी मनीष सिंघवी ने सरकार की ओर से अर्जी पेश करते हुए शेष सभी पंचायतों में चुनाव कराने की गुहार लगाई थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट के सीजेआई एसए बोबड़े की बेंच ने सुनवाई के लिए 24 तारीख मुकर्रर की थी। आपको ये भी बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने 8 जनवरी को राजस्थान हाई कोर्ट के उस फैसले पर रोक लगा दी थी जिसके जरिए राजस्थान हाई कोर्ट ने पंचायतों के पुनर्गठन के संशोधन आदेश को स्टे किया था। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद कानूनी पेच फंस गया था जब कई प्रभावित और अप्रभावित पंचायतों में चुनाव आयोग ने चुनाव स्थगित कर दिए थे। उस पर सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता मनीष सिंघवी ने एओआर के जरिए शीघ्र ही सुनवाई की अर्जी पेश की थी।